শহরের মাস্টারপাড়া এবং সংলগ্ন এলাকাগুলিতে দেখা দিয়েছে জলবাহিত জন্ডিস রোগের প্রাদুর্ভাব রবিবার সংশ্লিষ্ট এলাকা পরিদর্শন করেন পশ্চিম ত্রিপুরা জেলা শাসক বিশাল কুমার এক্ষেত্রে সংশ্লিষ্ট এলাকার প্রতিটি বাড়ি থেকে পাইপলাইনের লাইনের পানীয় জলের নমুনা সংগ্রহ করার জন্য আগরতলা পুর এবং ডিডব্লিউএস বিপক্ষে নির্দেশ জারি করা হয়েছে বলে জানিয়েছেন পশ্চিম ত্রিপুরা জেলা শাসক ডাক্তার বিশাল কুমার देखिए 22 तारीख से वार्ड नंबर 32 मास्टर पारा के आसपास के इलाका कुछ लोगों ने बुखार पेशाब का रंग पीला होने की कंप्लेंट दी और कई बच्चों को खासकर जो यंग बच्चे हैं उनमें पीलिया के लक्षण देखे गए हेपेटाइटिस के लक्षण देखे गए तो आज हम सबने सभी डिपार्टमेंट्स पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव, पी डब्ल्यू एस डिपार्टमेंट सी एम ओ ऑफिस डिस्ट्रिक्ट ऑफिस म्यूनसिपल ऑफिस और जो भी इस प्रशासन से रिलेटेड ऑफिस हैं उनके साथ हमने एक मीटिंग करी और इसमें पाया गया जो कंप्लेन है कि जो पीने का पानी जो घरों में पहुंचता है उसमें सफ़ाई मतलब तो उसमें गंदगी देखी जाती है तो इसके लिए टी डब्ल्यू एस डिपार्टमेंट और ए एम सी को इंस्ट्रक्शन इशू किए गए हैं कि वो सभी घरों के पानी की जांच करें जहाँ जहाँ भी लोग इफेक्टेड हैं और पूरे पाइपलाइन का सर्वे हो और पाइपलाइन के सर्वे पे जो जो पाइपलाइन पुरानी हो गई हैं अथवा डैमेज हो गई उनको चेंज किया जाए साथ ही साथ जो नाली का काम स्मार्ट सिटी से चल रहा है उनको भी एक प्रिकॉशन दिया जाए जहाँ भी ये पीने के पानी की पाइपलाइन पे काम हो रहा है उसको डैमेज ना किया जाए उसको सेफ रखा जाए ताकि उसमें नाली का पानी ना घुस पाए एक क्षेत्र सकाले जलर सैंपल संग्रह करें ता परीक्षा करा हो जानिए छिम त्रिपुरा जिला शासक दो सैंपल कलेक्ट किए गए थे आ, उसको एजीएमसी में टेस्ट के लिए भेजा वो नेगेटिव आए हैं लेकिन हमने दोबारा से इंस्ट्रक्शन इशू किया है कि जो भी अंडरग्राउंड टैंक है या ओवरहेड टैंक है उनका सैंपल कलेक्ट किया जाए और हाउसहोल्ड्स को भी एक सैंपल बॉटल दिया जाए जो सुबह का जो पानी पाँच या दस मिनट पहले जो पानी आता है उसको कलेक्ट करके वो हम लोग अपने माध्यम से सर्वे करा के कलेक्ट कर लेंगे और फिर जांच में वो जानकारी आने पे आप सभी को बताएंगे गत प्राय एक सप्ताह धरे बर्दवाली मास्टरपाड़ा टाउन प्रतापगढ़ इत्यादि इलाका थेके जन्डिस रोगेर प्रादुर्भावेर खबर उठे एसेछे भी विभिन्न संवाद প্রেক্ষিতে পশ্চিম ত্রিপুরা জেলা শাসককে এ বিষয়ে তদন্ত করার দেওয়া হয়েছে নির্দেশ মূলত বিভাগের নতুন পাইপলাইনগুলি ফুটো হয়ে যাবার কারণে জীবাণু মিশ্রিত জল পরিবাহিত হচ্ছে বলে অভিযোগ করেছিল বিরোধী রাজনৈতিক দলগুলো এক্ষেত্রে আলাদাভাবে সংশ্লিষ্ট এলাকার জলের সার্ভে করবে সিএমও বিভাগ তবে সার্বিক পরিস্থিতিতে আগামী পনেরো দিন সংশ্লিষ্ট এলাকার বাসিন্দাদের জল ফুটিয়ে পান করার জন্য পরামর্শ দিয়েছে পশ্চিম ত্রিপুরা জেলা প্রশাসন রিপোর্ট নিউজ নাও